नमस्कार, स्वदेशी उपचार में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं कुकुर खांसी के बारे में। खांसी परेशानी और तकलीफ का ही कारण नहीं हुआ करती, वह किसी बड़े रोग का सूचक भी हुआ करती है। यह तभी उठती है जब नीचे के मल मार्गों से ठीक तरह से काम न करने पर विजातीय द्रव्य का दबाव ऊपरी ओर होता है। इस रोग से ग्रस्त बच्चे में भी खमीर का परिचायक चिन्ह अल्प ज्वर मौजूद रहता है। विजातीय द्रव्य गले और सिर की ओर से निकलने का मार्ग ढूंढता है। अगर खांसी का दौरा होने पर रोगी को पसीना आता हो तो कोई विशेष उपचार की आवश्यकता नहीं होती। पसीना न आने पर बच्चे की शक्ल स्याह पड़ जाती है और समुचित उपचार न होने पर वह मृत्यु का शिकार भी हो सकता है। रोगों के बहुत बढ़ जाने पर तो नाक, आंख और कान से खून भी निकलने लगता है, क्योंकि विजातीय द्रव्य इन्हीं मार्गों से बाहर निकलने का प्रयत्न करता है। इस हालत में उपचार द्वारा सहायता पहुंचाना भी कठिन होता है। इस रोग का उपचार भी वही है। इसमें पसीना निकलने और ऊपर की ओर बढ़ते हुए विजातीय द्रव्यों को नीचे लाकर मल मार्ग से बाहर निकालने का प्रयत्न होना चाहिए। उपयुक्त स्नानों से इसमें पूरी सफलता प्राप्त हो जाती है। पसीना निकलने लगने पर खांसी कम पड़ जाएगी और पाचन क्रिया में सुधार होने पर वह बिल्कुल दूर हो जाएगी।